First of all, starting with the beautiful name of Allah, who is the most merciful and compassionate. Hello guys, I hope you are doing perfect and shine who is watching my video. Anyway, it's me, the author of Spoken English Corner. So today I am here with another lesson which is about might. So I'm going to tell you that this lesson is going to be really beneficial and interesting for you guys, because the reason is today I'm going to deliver this lesson in Urdu because some of my dear students told me that, sir, please do something for us because we are not familiar with English 100%. So please make some lesson in our Urdu. So today I'm going to tell you that I will make some lesson in Urdu. Especially I'm talking about grammar part, because I will deliver grammar in Urdu, because my main aim is that I want to understand you guys 100%, because whenever you have a grip on grammar, then it will make you able to speak in English. So let's get start and move towards the topic. So guys, main aapko bata dun ki aaj ka presentation jo hai wo hamara माइट के हवाले से. आज मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा माइट पर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि माइट है क्या. माइट जो है वो एक मॉडल वर्ब है. अगर आप लोगों के पास नॉलेज नहीं है मॉडल वर्ब के हवाले से और आप जानना चाहते हैं कि मॉडल वर्ब है क्या, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप जाकर मेरा पहला लेसन देख लें रिगार्डिंग मॉडल वर्ब के हवाले से, जहां पर मैंने मॉडल वर्ब के हवाले से काफ़ी ज़्यादा डिटेल में पढ़ाया है. आप पहले वो देख लें और आपको पता लग जाएगा कि मॉडल वर्ब की डेफिनेशन क्या है, और इसके बाद मैंने वहाँ पर बताया है कि हाउ टू यूज़ कैन इन योर एवरीडे कन्वर्सेशन. So it's a humble suggestion that go and watch that lesson if you want to familiar with this topic. Apart from modal verb, there is the next thing which is may. Might jo hai wo past tense hai may ka. माइट जो है वो पास्ट टेंस है मे का. फिर उसके बाद मैंने यहां पर एक पैसेज लिखा है इंग्लिश में. पहले मैं इसको डिलीवर करूंगा इंग्लिश में, फिर उसके बाद आप लोगों को इसका मतलब भी शेयर करूंगा कि इसका मतलब क्या है. सो लेट मी फिनिश इन इंग्लिश. इन पॉपुलर यूसेज ऑफ स्पीच मे एंड माइट आर यूज इंटरचेंजेबली when referring to possibility, probability, but there is a slight difference between both. So इस whole passage का मतलब यह है कि may और might में एक slight difference है. Slight means एक छोटा सा difference है, और interchangeably का मतलब है कि हम might को may की जगह replace कर सकते हैं. So यह इस whole passage का मतलब था. So that's all about in shortened word regarding might. So moving ahead from it, इसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा कुछ अदर सिचुएशन के बारे में जिसके लिए हम might को यूज करेंगे. उस सिचुएशन की तरफ बढ़ने से पहले, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो को पहली दफा देख रहे हैं, तो जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल के बटन पर लाजमी क्लिक कर ले, क्योंकि जब भी मैं फ्यूचर में स्पोकन इंग्लिश के हवाले से नया लेसन अपलोड करूं, तो उस बेल बटन के ऊपर आप लोगों को एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा. तो उस लेसन से आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी आपकी स्पोकन इंग्लिश को इम्प्रूव करने में. सो प्लीज स्टे ट्यून विद मी फॉर द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द लेसन. गाइज, मोस्ट वेलकम टू द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द लेसन. Here is possibility. So मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप might को possibilities के लिए भी use कर सकते हैं. So first of all, what does it mean by possibility? Possibility means something which are possible to happen. इसका मतलब है किसी चीज के होने के इम्कानात. मैंने यहाँ पर एक example बनाया है कि जिसके जरिए मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा, और इस एग्जांपल से आपको यह अंदाजा हो जाएगा कि आप माइट को अपनी रोजमर्रा कन्वर्सेशन में किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी पॉसिबिलिटीज के हवाले से. इट माइट रेन
later, so take an umbrella. It might rain later, so take an umbrella. So aap is tarah might ko apni rozmarra conversation mein istemal kar sakte hain. Fir maine pehle aapko bataya tha ki main aapko difference bataunga main aur might ke hawale se, aur wo difference ek chota sa difference hai. Us difference ko main clear karunga in do example ke zariye. Jab kabhi aap might apne सेंटेंस में और कन्वर्सेशन में इस्तेमाल करेंगे तो उसका मतलब यह है, स्पेशली वो भी पॉसिबिलिटीज के हवाले से, तो उसका मतलब होगा कि उस चीज के होने के इम्कान जो है वो कम है बनिस्बत में के. मैं आपको परसेंटेज लिख दूंगा जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि इन दोनों में कितना डिफरेंस है. इट में वेन बारिश होने के चांसेस जो है वो 70% है, और यहाँ पर जो है वो बारिश होने के चांसेस 40% है. सो ये इन दोनों में वो माइनर सा डिफरेंस था जो मैंने आपको इन दो एग्जांपल के जरिए क्लियर कर दिया है. जब कभी आप पॉसिबिलिटीज के हवाले से अपनी कन्वर्सेशन में माइट को लाएंगे तो इसका मतलब यह होगा कि उस चीज के होने के इम्कान जो है वो बहुत कम है बनिस्बतन में के. पॉसिबिलिटीज के बाद जो नेक्स्ट नंबर पर हमारे पास आता है वो है सजेशंस. आप माइट को सजेशंस के लिए भी यूज कर सकते हैं. लाइक यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल बनाया है जिससे आपका माइंड क्लियर हो जाएगा. आई थॉट यू माइट हेल्प हिम. आपका एक दोस्त है और आप उसको ये राय दे रहे हैं कि उसका एक दोस्त है वो मैथ में कमजोर है, और कुछ दिनों बाद उसका मैथ पेपर है, और आप अपने दोस्त को कह रहे हैं कि आपको उसकी मदद करनी चाहिए थी, आपको उसके साथ प्रैक्टिस करना चाहिए था उसको प्रिपेयर करके मैथ के पेपर के लिए. तो यहाँ पर मैंने ये एग्जांपल इस तरह बनाया है. आई थॉट यू माइट हेल्प हिम. सो आप माइट को सजेशंस के लिए भी यूज कर सकते हैं. सजेशन के बाद यहाँ पर मेरे पास आता है पोलाइटनेस. अगर आप माइट को देख ले तो उसको एज अ फॉर्मल भी लिया जाता है. यहाँ पर मैंने पोलाइटनेस के ऊपर यहाँ पर एक एग्जांपल मैंने बनाया है, वो है माइट आई बोरो टू यूज योर ज्योमेट्री बॉक्स. ये एक पर्सन है जो किसी दूसरे पर्सन से रिक्वेस्ट कर रहा है कि माइट आई बोरो टू यूज योर ज्योमेट्री बॉक्स, आपको बुरा तो नहीं लगेगा अगर मैं आपका ज्योमेट्री बॉक्स इस्तेमाल कर लूं. तो ये सारी डिस्कशन जो थी वो माइट के हवाले से थी. आप माइट को पॉसिबिलिटीज के लिए भी यूज कर सकते हैं, सजेशंस के लिए भी यूज कर सकते हैं, और पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए भी यूज कर सकते हैं. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. अगर आपको लगता है कि ये लेसन बेनिफिशियल था और हेल्पफुल था आपके लिए, तो आप काइंडली इस वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर करें ताकि वो भी कुछ ना कुछ फायदा उठा सके इस लेसन से. सो आई कैच यू इन द नेक्स्ट लेसन. सो सी यू देन एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ अलॉट. गुड बाय.